بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سلسلة تفسير کا آج تیسرا درس ہے گزشتہ درس میں جو باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی تھیں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام پر جب وحی کا نزول ہوا اور آپ کو نبوت عطا کی گئی تو اس وقت عمومی طور پر دنیا کے اور خصوصی طور پر عرب کے کیا حالات تھے کل کے درس میں یہ باتیں آئیں ہیں آج کے درس میں انشاءاللہ میں آپ کو یہ بات بتلاؤں گا کہ سورۃ العلق کی تفسیر سے قبل کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام پر جب سورۃ العلق کی ابتدائی پانچ آیتیں نازل ہوئیں تو اس وقت آپ کی کیفیت کیا تھی کیا حالات تھے جب اچانک اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام پر یہ پانچ آیتیں نازل ہوئی کیسے آپ نے محسوس کیا گزشتہ درس میں جیسے کہ میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ عرب جو ہے عرب اور خصوصی طور پر مکہ جو ایک شرک کا گہوارہ بن چکا تھا اور مشرکین کی وہ آماجگاہ ہو چکی تھی وہ ایسی صورت حال میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے 40 سال کی زندگی نکالی سبحان اللہ کیسے نکالی ہوگی آپ نے کیونکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی شرک نہیں کیا حالانکہ اسی ماحول میں پلے بڑھے آپ بات 2-3 دن کی نہیں ہے ہم نے محسوس کیا ہے کہ جو لوگ یعنی آج کے دور کی میں بات کر رہا ہوں سعودیہ وغیرہ سے کچھ مشائخ آتے ہی نہیں ضروری نہیں کہ علماء کی میں بات کر رہا ہوں ایک عام مسلمان کی بھی جو وہاں رہتا ہے پڑھائی کی غرض سے علاج کی غرض سے جب ہندوستان آتے ہیں یا کسی بھی ملک کو آتے ہیں تو جو ہے مطلب شرک وغیرہ کو دیکھ کر مزاروں کو یا جو ہے مطلب دیگر عبادت خانوں کو دیکھ کر کے جو ہے مطلب یعنی عجیب طرح سے محسوس کرتے ہیں وہ اور ہمیں آر دلاتے ہیں کہ آپ کیسے رہتے ہیں یہاں پہ چونکہ انہوں نے کبھی ماحول دیکھا نہیں لیکن مان لے کہ ایک آدمی نے ماحول دیکھا بھی ہے لیکن خالص موحد ہے وہ کیسے برداشت کر پائے گا روزانہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام توحید پر تھے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام فطرت پر تھے اس چیز پر باقی تھے جس چیز سے پر اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو پیدا کیا ہے تو آپ نے 40 سال کیسے نکالے ہوں گے اللہ اکبر اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ایک بڑا معاملہ تھا حالانکہ آپ اکیلے نہیں تھے اور بھی لوگ تھے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کی بھی جو آیت کریمہ ہے سورۃ الروم کی فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا فِطْرَتَ اللَّهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا لَا تَبْدِيلَ لِخَلْقِ اللَّهِ صحیح بخاری کی حدیث ہے حدیث ابی ہریرہ بڑی معروف حدیث کل مولود یولد الا علی الفطرہ ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام ایک بشر ہیں آپ کی ولادت بھی ایسی ہی ہوئی اور آپ 40 سال تک آپ ایسے ہی تھے مطلب شرک کی آمیزش نہ تھی اور لیکن آپ تھے مکہ میں آپ مکہ سے کہیں باہر بھی نہیں گئے ایک آدھ مرتبہ تجارت کو چھوڑ کر کے 40 سال کیسے نکالے ہوں گے آپ نے کتنا آپ نے جو مطلب برداشت کیا ہوگا یہ صورت حال تھی حالانکہ مکہ میں آپ اکیلے نہیں تھے اس طرح کے کچھ اور بھی لوگ تھے حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے البدایہ والنہایہ وغیرہ میں جو ہے مطلب ابتدائی مباحث میں اسلام کے آغاز سے متعلق انہوں نے بیان کیے ہیں اور بھی لوگ تھے ہم جانتے ہیں ورقہ بن نوفل تھے ہم جانتے ہیں لبید ابن ربیعہ تھے ذبیانی تھے قص بن ساعدہ الایادی تھے اور زید بن عمر بن نفیل امیہ بن ابی سلط یہ سب لوگ تھے اور بعض لوگوں کے تعلق سے خود اللہ کے رسول نے گواہی دی ان کی توحید سے متعلق صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ سب لوگ تھے لیکن گنے چنے کچھ یہودی تھے مدینہ وغیرہ میں آ کے آباد تھے کچھ نصارہ بھی وہاں پر آ گئے تھے جو روم سے بہت متاثر تھے آل غسان وغیرہ اور خیبر اور مدینہ فدق وغیرہ میں جو ہے یہودی بھی آباد تھے
और कुछ लोगों ने जो ईसा अलैहिस्सलाम की लाए हुए दीन में जो इनहिराफ जिन्होंने पैदा कर दिया था उसको किसी ने कबूल कर लिया था मक्के के लोगों ने, जैसे आदि बिन हातिम अत्ताई वगैरह थे। लेकिन कुछ लोग थे जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन पर कायम थे, फितरत पर कायम थे, उनमें ये सब लोग थे जिनके मैंने आपके सामने नाम गिनवाए हैं और अल्लाह के रसूल भी थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुआ ऐसे कि आप अलैहिस्सलाम की नबूवत से यानी कमोबेश 6 माह कबल आप अलैहिस्सलाम को ख्वाब जो है दिखने शुरू हुए। ये अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के अकेले का मामला नहीं था, ये दीगर अंबिया अलैहिस्सलाम का भी मामला है। आप अलैहिस्सलाम की नबूवत से 6 माह कबल ही जो है आप पर यानी ऐसे ख्वाब आपको दिखलाए गए, सही बुखारी की हदीस है किताबु बदिल वही की, कि ये वही का आगाज कैसे हुआ, इमाम बुखारी ने इसको बतलाया है रहमहुल्लाह। उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि अव्वलु मा बुदिया बिही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन अल वही अर रुया अस्सालिहा, आप अलैहिस्सलाम पर जो यानी मिन अल वही मिन जो है वो तबईस के लिए है, नहीं वही की एक किस्म है, अर रुया अस्सालिहा अंबिया के लिए अलैहिस्सलाम। तो आप अलैहिस्सलाम पर जब आपको इकरा वाली जो वही नाजिल हुई उससे 6 माह कबल ही आपको ख्वाब जो है दिखने शुरू हुए। उम्मुल मोमिनीन आयशा कहती हैं रजी अल्लाह अन्हा, आप अलैहिस्सलाम जो ख्वाब में देखते, फकान ला यरा रुयन इल्ला जाअत मिस्ल फलक सुबह, आप जो ख्वाब में देखते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो बिल्कुल सुबह यानी मिसल फलक सुबह के कई माने लिए गए हैं। एक माना ये भी लिया गया है कि फलक सुबह की जो जो इतनी वाजी जो होती है, सुबह जो इतनी वाजी होती है उसकी तरह बिल्कुल आपको वाजी वाजी चीजें नजर आती थी जो आपने ख्वाब में देखा था। ख्वाब में कोई पत्थर सलाम कर रहा है आपको तो आप वाजे तौर पर देख रहे हैं। आप अलैहिस्सलाम का ये ख्वाब जो है मतलब 6 माह तक चल रहा था ये, और आप सुबह में ऐसे महसूस कर रहे थे आपकी कुव्वत के लिए, आपके ताईद के लिए, ताकि अचानक आपको कोई पत्थर सलाम करे क्या हालत होगी। सही मुस्लिम की हदीस है, एक सहाबी हैं जाबिर इब्न समूरा, जाबिर भी सहाबी हैं समूरा भी सहाबी हैं, बेटे और बाप दोनों भी रजी अल्लाह अनहुमा, जाबिर इब्न समूरा इब्न जुनादा, जाबिर इब्न समूरा रजी अल्लाह अन, आप अलैहिस्सलाम की जिंदगी में जो है बहुत बड़ी उम्र के नहीं थे और यानी अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद कूफा चले गए, और 70 हिजरी के बाद कमोबेश 74 हिजरी के आसपास में आपका इंतकाल हुआ कूफा में। वो कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इन्नी ला अरिफु हजरन, क्या फरमाया, मैं एक पत्थर को जानता हूं, मक्के में है, मैं एक पत्थर को जानता हूं, कान युसल्लिमु अलैया, जो मुझे सलाम किया करता था, कबल अन उबअथ, अभी मुझे नबी नहीं बनाया गया लेकिन मैं जानता हूं कि वो मुझे सलाम किया करता था, वह इन्नी ला अरिफु अलान, वह इन्नी ला अरिफु अलान, अभी भी मैं जानता हूं उसको, वो मुझे सलाम किया करता था। जाहिर बात है वो सलाम करना वो अचानक नहीं था मामला, पहले आपको ख्वाब में बताया गया, फिर आपको जो है वो जाहिरन ऐसी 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 बात पेश आई। आप अलैहिस्सलाम को ये ख्वाब जो है बराबर आते रहे ताकि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम यानी जो 6 माह का जो सिलसिला था, अभी नबूवत मिलने के लिए अभी 1 माह बाकी है, मान लीजिए कि शाबान का आखिरी हिस्सा, उस वक्त अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से आता है कि हुब्बिबा इलैहि अलखला, आप अलैहिस्सलाम की दिल में तन्हाई की रग़बत डाली गई, आपके दिल में ऐसे महसूस हुआ कि भाई मैं इन लोगों के साथ नहीं रह सकता, मैं रोजाना इस मंजर को देख नहीं सकता मैं, हालांकि ये रोजाना की बात 1-2-3 दिन ही थी, वो 40 साल की थी, लेकिन अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के दिल में बात डाली गई, इल्हाम किया गया आपको कि आपको एक तनहा पसंदी आपको जो है मतलब भाने लगी। आप अलैहिस्सलाम मक्का मक्का जो है ना यानी जो मरवा की जो पहाड़ी है वहां से होते हुए निकलता है रास्ता इस तरफ जहराना की तरफ, जहराना की तरफ, तो वहां पर जबल उहद है करीब ही में, बहुत दूर नहीं है, 5-6 किलोमीटर के आसपास में, तो उस पहाड़ पर पहाड़ी काफी बड़ी है और बिल्कुल उस पर भी काफी बुलंदी पर वो गार है, यानी आम आदमी अचानक चढ़ नहीं सकता। यानी आप अलैहिस्सलाम ना ही कि उस वक्त लोगों से तन्हा हो गए बल्कि आपने पहाड़ का इंतखाब किया, वो भी काफी बुलंदी पर, के जो है आपके पास आकर के कोई मतलब खलल पैदा करे, कोई बातचीत के लिए भी आता हो, कोई मेल जुल के लिए भी आता, तो आसान काम नहीं कि कोई आराम से चढ़ के आ जाए,
बहुत मुश्किल, बहुत मुश्किल, आसान आप देखिए, आप फोटो में भी देख सकते हैं, उस पहाड़ पे चढ़ना और गार तक पहुंचना कोई आसान काम नहीं। और अल्लाह के सर चले जाते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुछ खाने पीने की चीज़ें भी लेके चले जाते, सत्तू वगैरह, जब वो चीज़ें ख़त्म होती तो आती, फिर आ जाती, फिर वहीं रहते थे। ये कमोबेश रमज़ान का एक महीना आपने वहीं गुजारा, शाबान के आवाखिर में गए थे आप, और जो है मतलब जो ख्वाबों का जो सिलसिला चल रहा था आपका, ये आखिरी महीने की मैं बात कर रहा हूँ, जो उसके बाद जो है मतलब यानी छठवें महीने की बात कर रहा हूँ, फिर आपको नबूवत जो है आपको नबूवत से आपको सरफराज किया गया, ये भी नबूवत ही का हिस्सा है। आप अलैहिस्सलाम गार हिरा में थे और अल्लाह सुबहान व तआला की इबादत में मशगूल थे। आप अलैहिस्सलाम की सिलसिले में अभी जो हम लोगों ने जाना कि जो आप रात में ख्वाब में देखते हैं वो आप सुबह में जो है आपको बिल्कुल वाजी होती वो चीज़, तो क्या एक बात ये भी पैदा होती है, एक सवाल ये भी पैदा होता है कि क्या आप अलैहिस्सलाम को जिस वक्त जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और लैलतुल कद्र यानी कद्र वाली रात में आकर के कहा कि इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, ये जब बात कही तो क्या ये मंजर भी आपको उससे पहली वाली रात में आपको जो ख्वाब में दिखाया गया कि जो ख्वाब आप में ख्वाब में आप देखते थे वो दूसरे दिन वैसे ही तो होता था ना। तो एक बात है, हालांकि ये मंजर, ये जो वाकया, ये भी रात का वाकया, दिन का नहीं है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम जो आपके पास आए वो भी जो ख्वाब का मामला नहीं है, आया ना नहीं जाहिरन में, और रात ही का किस्सा है और रात का बिल्कुल आखिरी हिस्सा। तो बहरहाल इस सिलसिले में कुछ रिवायात मिलती हैं, कुछ मुरसल रिवायतें हाफिज इब्न हजर रहमहुल्लाह वगैरह ने जिक्र की हैं। बहरहाल आप अलैहिस्सलाम रमज़ान का महीना जो है वहीं पर गुजारे थे, मतलब ग़ारे हिरा में, तो एक माह की मुद्दत आप वहाँ पर लगाए थे, फिर जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और आकर के आप अलैहिस्सलाम से कहा कि इकरा, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम से कहा कि इकरा, आप अलैहिस्सलाम ने कहा कि मा अना बिकारी, मा अना बिकारी इसके क्या माने हैं? हालांकि आप अलैहिस्सलाम को पहली मर्तबा पूछा गया और जब आपने कहा कि मां अना बिकारी कि मैं जो है पढ़ना नहीं जानता हूं, तो आप उस जोर से जो है दबाया, आपको भेजा गया, आपको फिर छोड़ा, फिर आपसे कहा गया कि इकरा, फिर आपने कहा कि मां अना बिकारी, ऐसे 3 मर्तबा हुआ। ये तकरार क्यों है? एक ही मर्तबा में बात नहीं थी, तो इसके कई माने बतलाए गए हैं। एक कदीम आलिम दीन है, 6वीं सदी हिजरी की, 665 हिजरी से वफात है उनका, कई किताबों के मुसन्निफ हैं, आबा व अजदाद तो उनके अलकुदस के थे, अबू शामा अल मकदिसी रहमहुल्लाह, कदीम आलिम दीन, लेकिन जो है मतलब यानी दिमश्की में पैदा हुए, वहीं पर जो है उनकी पूरी इल्मी कारकर्दगी थी, वहीं इंतकाल हुआ भी हुआ आपका। अबू शामा जो कि उनका कुछ मामला था, मतलब गोश्त का हिस्सा या जो है मतलब कुछ हिस्सा, और यहाँ कुछ वो क्या बोलते हैं उसको, मस्सा वगैरह या कोई ऐसी चीज़ थी उनको जो काफ़ी बड़ी थी यहाँ पर इसके ऊपर, तो वो उसी वजह से उनकी कुनियत पड़ी अबू शामा अल मकदसी रहमहुल्लाह। तो वो कहते हैं इस सिलसिले में, इब्न हजर रहमहुल्लाह ने जैसा कि फतहुल बारी में नकल किया है कि ये जो मा अना बिकारी, मा अना बिकारी जो 3 मरतबा आपने कहा, कहा कि पहली मरतबा जो आपने कहा कि मा अना बिकारी, गोया कि उसका मतलब ये था कि अल इम्तिना, मतलब ये था कि पढ़ना पढ़ना तो नामुमकिन है मेरे लिए, मा अना बिकारी, आपको दबाया गया जोर से, फिर छोड़ा गया और आपसे कहा गया जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कि इकरा, आपने कहा कि मैं आना बिकारी, यानी वहां पर यह मतलब था कि जहां तक मसला पढ़ने का है, पढ़ना तो मुझे आता नहीं है, ये 2री मरतबा आपका मकसूद था, फिर दबाया गया आपको, फिर छोड़ा गया, फिर आपसे कहा गया कि इकरा, तो आपने कहा कि मैं आना बिकारी, तो वहां पर मतलब ये होता है कि जो भाई मैं कैसे पढ़ूं, बोलो कैसे पढ़ूं, तरीका क्या है पढ़ने का, पढ़ना लिखना कभी मैंने जाना नहीं है। तो फिर आपसे कहा गया कि इकरा बिस्म रब्बिक अल्लज़ी खलक। अब उन आयतों की तफसीर, उसके माने हम बाद में बतलाएंगे आपको। यहां मकसूद ये था कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम को इस तरह नबूवत से सरफराज किया गया। आप अलैहिस्सलाम बशर थे, इंसान थे, आप ख्वाबों में जो देख रहे थे वो रोजाना सुबह में नजर आ रहा था आपको, और फिर धीरे धीरे कुव्वत मिल रही थी आपको कि एक अजीब सा माहौल है कि कभी आप अलैहिस्सलाम जो है मतलब ख्वाब में देख रहे हैं कि एक दरख्त, एक पत्थर आपको सलाम कर रहा है, और आप वहां से कभी गारे हिरा से उतर के जो है मतलब जा रहे हैं घर को, और रास्ते में आपको एक पत्थर सलाम कर रहा है, आपको एक हैरानी, एक ताज्जुब होता है, लेकिन थोड़ा सा खौफ कम होता है इसलिए कि आपने वो चीज़ ख्वाब में देखी थी, आपको एक लगा कि मैंने कहीं देखा ही, ख्वाब में देखा है मैंने। तो आप अलैहिस्सलाम के साथ जब ये मामला पेश आया तो एक अजीब सी सूरत हाल थी।
तो अल्लाह के रसूल अलैहि सल्लतु वसलाम पर जो है वो आयतें नाजिल हुई, पांच आयतें नाजिल हुई। तो ये आगाज था नबूवत का। यहां एक बात मैं आपको एक और चीज जो बताने जा रहा हूं वो ये है कि आप अलैहि सल्लतु वसलाम बहैसियत इंसान होने की, आप आम इंसान थे, अल्लाह सुभान व तआला ने आपको नबूवत के लिए चुन लिया, तो क्या ये अल्लाह के रसूल अलैहि सल्लतु वसलाम का जो मामला होता है किसी भी रसूल का, जैसे बाज़ लोग समझते हैं जिनको जिनको गैबियात पे ईमान नहीं होता, जिनको जिसे हम ईमानियात जो सित्ता है, अल्लाह पर ईमान, मलाइका पर ईमान, किताबों पर ईमान, रसूलों पर ईमान, अल ईमान बिल यौमिल आखिर, अल ईमान बिल क़दर खैरी व शर वगैरह, तो ये एक फिक्रा है बाज़ लोगों के अंदर, यानी चीन वगैरह के अंदर भी ऐसे लोग हैं जो समझते हैं कि इंसान की एक उम्र लगे, मतलब जंगलों में, बयाबानों में, और वो अपनी बहुत ही पुख्ता अकल हो उसकी, बसीरत हो उसके पास, और जो है खूब मालूमात हो उसके पास, और खूब तजुर्बा हो उसके पास, एक जमाना निकलने के बाद फिर वो इस पोजीशन को संभालने के काबिल बन जाता है कि वो नबूवत वाली जो चीज़ है वो इक्तिसाबी तौर पर हासिल कर सकता है। गलत फिक्र है, यानी ये इंसान के इख्तियारात में से नहीं है, और खुद एक नबी को भी इसकी इत्तला नहीं होती है कि वो नबी बनने वाले हैं, उनको पता नहीं होता है, उनको ये अल्लाह ताला इंतखाब करता है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, अल्लाहु अअलम हैथु यजअलु रिसालता, कौन रसूल बनेगा, किसको रिसालत देनी चाहिए, अल्लाह बेहतर जानता है। अल्लाह सुभान व तआला ने फरमाया सूरतुल हज के आखिर में, अल्लाहु यस्तफी मिनल मलाइकति रुसुलन व मिनन नास, लोगों में से किसका इंतखाब किया जाए नबूवत के लिए, अल्लाह सुभान व तआला ही जानता है और अल्लाह ही इंतखाब करता है। इसकी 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 मतलब इसका कुछ भी एहसास नहीं होता है किसी इंसान को, किसी रसूल को। मैं आपको एक एक नबी का वाकया बतलाता हूँ इख्तिसार के लिए, वक्त हमारे पास कम है, क्योंकि हमारा जो भी दर्स होगा ये तफसीर का 20 मिनट का ही होगा, ज़्यादा नहीं होगा। तो देखिए, मूसा अलैहिस्सलाम मदियन गए थे मिस्र से, वहाँ शादी हुई आपकी, आप अपने अहलिया को लेके वापस आ रहे थे, जब रात का हिस्सा था तो क्या आपके दिल में यह बात आई कि जो है आग लेने के लिए मैं नहीं जा रहा हूं, बल्कि आप यहीं रुके रहो, मैं जाकर के जो नबूवत के लिए जा रहा हूं, ऐसे कहा था अपनी बीवी से? अल्लाह ताला ने सूरह ताहा में फरमाया, हल अता का हदीस मूसा इज नादाहु रब्बुहु बिल वादी अल मुकद्दस तुवा, हल अता का हदीस मूसा, हल अता का हदीस मूसा इज काल लि अहलिही इज रआ नारन فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم بقبس। ये मूसा अलैहि सलाम को इसकी खबर नहीं थी, आप आग लेने के लिए गए थे। इधर आ नारन فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا, ये आग लेने के लिए आप गए थे, लेकिन अल्लाह सुबहाना व तआला ने उनसे क्या कहा कि इन्नी अना रब्बुक फखला अन अलैक इन्नक बिलवादी अलमुकद्दस तुवा व अन अख्तरतुक फस्तमिअ लिमा यूहा इन्नी अना अल्लाह ला इलाहा इल्ला अना फअबुदनी व अकीमिस सलाता लिज़िक्री। ये जो आयतें हैं सूरह ताहा के आगाज में, इसमें देखिए मूसा अलैहिस्सलाम को इसका एहसास ही नहीं, आप घर से निकल रहे हैं, आपके आपके दिल में ये बात भी नहीं थी कि आपको नबूवत मिलने वाली है। रात का हिस्सा था, आपके साथ आपकी अहलिया है, ना आपकी अहलिया को मालूम ना आपको मालूम, बस एक आग थी, आग की जरूरत थी, आग लेने के लिए गए थे आप, और आपको नबूवत से सरफराज किया गया। अल्लाह के रसूल की भी इसकी इत्तला नहीं थी कि आप नबी बनने वाले हैं, भले ही आपको बचपन से यानी अजीब अजीब वाकियात, कई उसके आसार, कई आसार जो दलालत करते हैं आपकी नबूवत से मुताल्लिक, कई लोगों की बातें, कई लोगों की खबरें, राहिब जैसे लोगों की बातें, आप अली सलाम दूध को दूध पिलाने के लिए आपको भेजा गया था, रजात की जो अय्याम थी उस वक्त होने वाले हादिसात, उसके बाद वाले हादिसात, ये सब कुछ है अपनी जगह पर, लेकिन ये कि आप अल्लाह के नबी हैं, आप अल्लाह के नबी बनने वाले हैं, खदीजा रजी अल्लाह अनहा ने शादी की ये सोच करके कि ये अल्लाह के नबी मुस्तकबिल में बनने वाले, बिल्कुल खबर नहीं, लेकिन अल्लाह सुबहान व तआला ने खदीजा रजी अल्लाह अनहा की हिफाजत फरमाई और आपको तस्दीक की तौफीक अता फरमाई। तो आप अलैहिस्सलाम को भी इसका इल्म नहीं है कि आपको नबूवत मिलने वाली है। हम जब इकरा बिस्म रब्बिक अल्लज़ी खलक वाली जब बातें हम आपकी तफसीर रखेंगे तो हम आपको बताएंगे कि आप अलैहिस्सलाम लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, लेकिन आपसे मुतालबा किया गया कि इकरा, तो आप आपकी नबूवत से मुतालिक भी वहां पर जो भी कुछ बातें आपके सामने रखी जाएंगी।
तो ये अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की वो कैफियत या वो एहसासात जो आप अलैहिस्सलाम पर जब पहली वही नाजिल हुई, इक़रा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक, तो बहैसियत इंसान होने के, आप इंसान होने के साथ साथ एक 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 बड़ा मकाम आपको अता किया गया, एक एक रुतबे से आपको नवाजा गया, बल्कि एक बहुत बड़ी मसूलियत आपको दी गई और आपको नबी बनाया गया। तो वल्लाह अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के कैसे एहसासात रहे होंगे। फिर उस वक्त जब आप गार से निकल के पहाड़ से नीचे उतर कर आए होंगे, तो किस जज्बात के साथ आए होंगे, उन 5 आयतों को जो सुनाने के लिए कैसा माहौल रहा होगा, सुभान अल्लाह। तो इंशाअल्लाह कल बाज़ाबता यानी ये 5 जो आयतें हैं जो बा इत्तेफाक अहले इल्म के जो है यही 5 आयतें हैं जो सबसे पहले नाजिल हुई, इंशाअल्लाह इन आयतों की तफसीर आपके सामने रखी जाएगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अल्लाह सुबहान व तआला के कलाम को समझने और उस पर अमल करने, उसका दिफा करने, उसकी नशर व इशाअत करने, आप अलैहिस्सलाम की अहादीस की रोशनी में जो है समझने की तौफीक अता फरमाएं, और इसमें कमी बेशी से और कदम और जुबान के फिसलने से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाएं। आमीन। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।